ये है बटुक भैरवनाथ मंदिर, जो कि भगवान भैरवनाथ को समर्पित है। यह मंदिर राजधानी दिल्ली में चाणक्यपुरी के नेहरू पार्क में स्थित है। ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर लगभग 5500 साल पुराना है। कहते हैं कि पांडवों के द्वारा राजधानी दिल्ली में भैरवनाथ के 2 मंदिर बनवाए गए हैं। पहला बटुक भैरवनाथ मंदिर और दूसरा किलकारी भैरवनाथ मंदिर। इस बटुक भैरवनाथ मंदिर को लेकर बहुत सारी पौराणिक कथाएं प्रचलित हैं। आइए जानते हैं मंदिर के पुजारी पंडित राजेंद्र शर्मा से कि क्या है इस मंदिर का रहस्य। जैसा आप देख रहे हैं, भैरव जी यहाँ पर पिंडी स्वरूप विराजमान है। कहा जाता है कि इस समय कौरवों और पांडवों का युद्ध हुआ था। उस समय पांडवों में से भीमसेन स्वयं काशी से भैरव जी को लाए थे। भैरव जी ने भीमसेन को ये वचन दिया था कि भीमसेन जहाँ मुझे स्थापित करेंगे आप मुझे वहीं गाने से जो अपने किले के नजदीक पहुँचे उस समय पर भैरव जी ने अपने वचन की परीक्षा ली और भीमसेन भ्रमित हो गए और भैरव जी को कुएं की मुंडेर पर विराजमान करने के बाद कोशिश की तो बाबा उनसे नहीं। उसी स्थिति में भीमसेन को बाबा का दिया वचन दिया जाता है और भैरव जी से पुनः प्रार्थना करने के लिए महाराज सिंपल हो गई। लेकिन मैं आपको स्थान पर ले जाना चाहता था। उस स्थिति में भैरव जी ने भीमसेन से कहा कि मैं यहीं पर विराजमान करूँगा, जहाँ मुझे स्थापित करना था वहाँ मेरी जटाएं स्थापित की। तो भीमसेन ने अपने 5 पांडव भाइयों के द्वारा भैरव जी को वास्तुशास्त्र के अनुसार 10 दिशाओं के बीच में यहाँ पर स्थापित किया है, विराजमान किया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बाबा के नीचे कुआं है, आकाश और चारों दिशाएं और चारों 8 दिशाओं के बीच में भैरव जी यहाँ पर विराजमान।